ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ଗତକାଲିର କ୍ଲାସରେ ତୁମେ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ କ'ଣ ଅଟେ ଏବଂ ଆମେ ଏହାକୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରୁ। ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ ଓପନ୍ ଅଫିସର ଗୋଟିଏ ଭାଗ ଅଟେ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ରୋ ଏବଂ କଲମ ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମର ଡାଟାକୁ ଟେବୁଲ ଭିତରେ ରଖିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ରେ ପୂର୍ବରୁ କେତୋଟି ସିଟ୍ ରହିଥାଏ। ପୂର୍ବରୁ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ରେ ତିନୋଟି ସିଟ୍ ରହିଥାଏ। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ କଲମ ଏବଂ ରୋ ହେଡର କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରୁ। କଲମ ଏବଂ ରୋ ହେଡରର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଯେଉଁ ସେଲ୍ରେ କାମ କରୁଛ ତାହା କେଉଁଠାରେ ଅଛି ଦେଖିପାରିବ, ଅର୍ଥାତ୍ କେଉଁ କଲମ ଏବଂ କେଉଁ ରୋ। ତୁମେ କହିପାରିବ ଗୋଟିଏ ସେଲ୍ରୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ସେଲ୍କୁ ଯିବା ପାଇଁ ତୁମେ କ'ଣ ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଗୋଟିଏ ସେଲ୍ରୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ସେଲ୍କୁ ଯିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଏର କି'ଗୁଡ଼ିକୁ ଏବଂ ଟଚ୍ପ୍ୟାଡ୍ କିମ୍ବା ମାଉସ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଷ୍ଟେଟସ୍ ବାର୍ରେ ତୁମେ କେଉଁ କେଉଁ ଅପ୍ସନ୍ଗୁଡ଼ିକୁ ଦେଖିପାରିବ। ଷ୍ଟେଟସ୍ ବାର୍ରେ ଆମେ ସିଟ୍ ଏବଂ ଜୁମ୍ ବକ୍ସ ଏବଂ ଫର୍ମୁଲାଗୁଡ଼ିକୁ ମଧ୍ୟ ଦେଖିପାରିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ମାଧ୍ୟମ ପରି କ୍ୟାଲ୍କର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ କିମ୍ବା କ୍ୟାଲ୍କର ଫାଇଲ୍କୁ ଷ୍ଟେପ୍ ୱାଇଜ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ତୁମର କର୍ସର୍ କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟର୍କୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ବଟନ୍ ପାଖକୁ ନେଇକି ଆସ ଏବଂ ତାପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ। ଅଲ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ଲେଖାଯାଇଥିବା ଅପ୍ସନ୍ ପାଖକୁ ତୁମର କର୍ସର୍ ନିଅ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ସେଠାରେ ଆଉ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ ଯେଉଁଥିରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ର ନାମ ରହିଛି। ଏଠାରେ ସ୍କ୍ରଲ୍ ବାର୍କୁ ତଳକୁ କରି ତୁମେ ଓପନ୍ ଅଫିସର ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ଖୋଜିପାରିବ ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏବେ ଏଇଠାରେ ଓପନ୍ ଅଫିସ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି, ଏବଂ ତାପରେ ସେଠାରେ ଓପନ୍ ଅଫିସ କ୍ୟାଲ୍ କିମ୍ବା ଏହାକୁ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଏ, ଏଇଠାରେ ଓପନ୍ ଅଫିସ କ୍ୟାଲ୍କ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମ ଆଗରେ କ୍ୟାଲ୍କର ଫାଇଲ୍ ଓପନ୍ ହୋଇଯିବ ଯେଉଁଭଳି ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ଏବେ ଆସ ଦେଖିବା ଆଜି ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିବା। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ୍ ତିଆରି କରିବ ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ଏହା ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ଆଣ୍ଡୁ, ରେଡ଼ୋ, କପି, କଟ୍, ପେଷ୍ଟ ଏବଂ ଫାଇଣ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ରିପ୍ଲେସ୍, ଡିଲିଟ୍ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ, ଡିଲିଟ୍ ସେଲ୍ ଏବଂ ସିଟ୍ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ। ତାପରେ ତୁମେ ସମ୍ର ଫର୍ମୁଲା, ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏର ଫର୍ମୁଲା, ସବଟ୍ରାକ୍ଟର ଫର୍ମୁଲା ଏବଂ ଡିଭିଜନର ଫର୍ମୁଲା ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ। ତେବେ ପ୍ରଥମେ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଟେବୁଲକୁ ଦେଖ ଏବଂ ତୁମର ଇଚ୍ଛା ଅନୁସାରେ ସେହିପରି
गोटे टेबुल तयारी कर। कौन तुम्हें माने समस्ते टेबल को तयारी कर देलो कि नहीं? आस वर्तमान आंडो विषय शिखिबा। तुम्हें कही पारिबो आमे आंडुर व्यवहार काहिंकि करू? आंडुर व्यवहार करी तुम्हें सीट रे करिथिबा काम को गोटिए गोटिए करी आंडु करी पारिबो किंबा हटाई पारिबो। एहा करिबा पाई तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस जेड बटन रो व्यवहार करी पारिबो। आस वर्तमान एही वीडियो को देखी अंडुर व्यवहार विषय रे सिखिबा। वर्तमान अंडो कमांड रो व्यवहार करिबा पाई प्रथमे तुम्हे तुम्हारो कर्सर को एडिट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर। तापरे अंडू ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर। तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें टाइप करिथिबा शेष लेखाटी लिभि जाइछि। एबे तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस जेड को व्यवहार करी गोटे परे गोटे वीडियो रे देखा जाइथिबा भली तुम्हें टाइप करिथिबा लेखा उडी को हटाई पारिबो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। एही परी गोटे परे गोटे तुम्हारो लेखा उडी को लिभि जिवो जहां तुम्हें टाइप करिथिलो। शॉर्टकट कमांड एथिपई कंट्रोल प्लस जेड तुम्हें व्यवहार करिवो। एही परी भावरे तुम्हें सीट रे टाइप करिथिबा संपूर्ण लेखा उडी को हटाई पारिवो। आस वर्तमान रेडो विषय रे सिखिबा। तुम्हें कहि पारिबो आमे रेडो रो व्यवहार काहे की करू? तुम्हें जेउ सबु काम को अंडु रो व्यवहार द्वारा हटाई थिलो ताहा सबु रेडो द्वारा फेराई पारिबो। एहा आंडु रो ठीक विपरीत परी काम करिथाय। एहा करिबा पई तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वाई बटन रो व्यवहार करि पारिबो। वर्तमान रेडोर साहाज्य रे संपूर्ण टेबल को आउ थरे फेराई आनो। एवं जदि तुमको किछ असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो। वर्तमान रेडो ऑप्शन रो व्यवहार करी हटाइथिबा लेखा उडी को पुनर्बार पाइया पई प्रथमे तुम्हें तुम्हारा कर्सर को एडिट मेनू को नहीं कि जाओ जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं गोटे थर क्लिक कर। एहा परे सेठारे थिबा आंडु ऑप्शन ऊपर तुम्हें क्लिक करी पारिबो किंबा शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वाई को व्यवहार करी पारिबो। तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें हटाइथिबा लेखाटी पुनर्बार आसी जाइछि। एबे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वाई बटन रो व्यवहार करी तुम्हें हटाइथिबा लेखा गुड़िक गोटे परे गोटे पुनर्बार फेराई आनी पारिबो जेउ भली वीडियो रे वर्तमान तुमको देखा जाइछि। एही परि भाबरे तुम्हें कंट्रोल प्लस वाई बटन को व्यवहार करी अंडू द्वारा हटाइथिबा लेखा गुड़िक पुनर्बार फेरस्त पाई पारिबो अर्थात पुनर्बार तुम्हारो सीट रे आनी पारिबो। जेउ भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ एही भली तुम्हें शॉर्टकट कमांड व्यवहार करी लेखा गुड़िक पुनर्बार आनी पारिबो। आस वर्तमान कट पेस्ट विषय रे सिखिबा। तुम्हें कहि पारिबो आमे कट रो व्यवहार काहे की करू? कट रो साहाज्य रे तुम्हें कौनसी टेक्स्ट किंबा पिक्चर किंबा कौनसी ऑब्जेक्ट को कट करि पारिबो जेउठारे तुम्हें चाहू ना एवं ता परे पेस्ट रो व्यवहार करी सही जगह रे पेस्ट करि पारिबो जेउठारे तुम्हें चाहू थाओ। कट पाई शॉर्टकट कमांड हेउची कंट्रोल प्लस एक्स बटन एवं पेस्ट पाई शॉर्टकट कमांड हेउची कंट्रोल प्लस वी बटन। वर्तमान तुम्हें संपूर्ण टेबल को
आउ गोटे सीट रे पेस्ट किपरी करिबो देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखि सिख। वर्तमान कट एवं पेस्ट ऑप्शन रो व्यवहार करिया पई प्रथमे तुमे तुमरो डाटा को सिलेक्ट करो जहाँ को तुमे कट करिबा पई चाहुछो। जे भली वर्तमान वीडियो रे सिलेक्ट करा जाइछि एही परि भाबरे तुमे प्रथमे तुमरो डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो। एहा परे तुमे तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू को लेकि जाओ एवं गोटे थर क्लिक करो। एही तुमे देखि परिबो कट करिया पई ऑप्शन रहिछि कट रो किंबा तुमे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस एक्स बटन रो व्यवहार करि परिबो। एबे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस एक्स बटन को व्यवहार करी तुमर डाटा को कट करो। एबे तुमे देखि परिबो तुमर सीट रे तुमे सिलेक्ट करथिबा डाटा कट होइ जैछि। एबे एहा को आ गुटिए सेट रे पेस्ट करबा पई सीट नंबर टू को गोटे थर क्लिक करो। तापरे तुमे एहा को जेउठारे पेस्ट करिवा पई चाहुचो सेठारे गोटे थर क्लिक करो एवं तापरे पेस्ट करिवा पई कंट्रोल प्लस वी बटन रो व्यवहार करो। एबे तुमे देखि परिबो तुमे कट करथिबा डाटा गुड़ी को सीट नंबर टू रे आसी जैछि। तुमे पेस्ट करिवा पई एडिट मेनू को जाई पेस्ट ऑप्शन रो मध्य व्यवहार करि परिबो। एबे तुमे देखि परिबो सीट नंबर 1 रे तुमे कट करथिबा डाटा गुड़ी को सेठारे नाही जेहेतु एठारु तुमे कट करि नैछ तेणु तुमरो डाटा गुड़ी को एठारे आउ नाही। एही भली भाबरे तुमे कट एवं पेस्ट रो व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान कॉपी एवं पेस्ट विषय रे सिखिबा। तुमे कहि परिबो आमे कॉपी रो व्यवहार काहे कि करू। कॉपी रो व्यवहार करी आमे टेक्स्ट किंबा पिक्चर रो बहुत गुड़िए सही परि अविकल नकल करि परिबा। कॉपी पई शॉर्टकट कमांड हेउची कंट्रोल प्लस सी बटन। तुमे कॉपी करथिबा फाइल को आनिबा पई तुमको पेस्ट कमांड रो व्यवहार करबा को हेबो। एबे जाओ एवं तुमे द्वितीय सीट रु टेबल को केमिति कॉपी करिवो देखाओ एवं ताहा को प्रथम सीट रे पेस्ट करो। वर्तमान कॉपी पेस्ट रो व्यवहार करिवा पई प्रथमे तुमे तुमर डाटा को सिलेक्ट करो। एबे तुमर डाटा गुड़ी को सीट टू रे अछि तेणु प्रथमे सीट टू को गोटे थर क्लिक करो। एहा परे सेठार थिबा तुमर डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। एही भली भाबरे तुमे तुमर डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो एथि पई माउस किंबा टच पैड व्यवहार करि परिबो किंबा शिफ्ट एरो की को व्यवहार करि परिबो। एहा परे तुमर कर्सर को एडिट मेनू को नै गोटे थर क्लिक करो। एबे एही थारे कॉपी ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करी तुमे हे को कॉपी करि परिबो किंबा कंट्रोल प्लस सी बटन व्यवहार करि परिबो। कॉपी कला परे तुमे एहा को केउ थारे पेस्ट करिया पई चाहुचो सेठा को जीवा पई हेबो। एबे गोटे थर सीट 1 को क्लिक करो। एहा परे जेउठारे तुमे पेस्ट करिवा पई चाहुचो सेठारे गोटे थर क्लिक करो। जेउ भली वर्तमान A1 सेल को गोटे थर क्लिक करा जाइछि। एबे एही थारे पेस्ट करिवा पई तुमे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वी बटन को गोटे थर व्यवहार करो। एबे तुमे देखि परिबो सीट 2 रु कॉपी करथिबा डाटा गुड़ी को सीट 1 रे आसी जाइछि एवं सही डाटा मध्य तुमे देखि परिबो सीट 2 रे मध्य अछि जेउ गुड़ी को सीट 1 रे अछि।
এইভাবে ভাবে তুমি কপি আউ পেস্টর ব্যবহার করে পার। আস বর্তমান আমি ফাইন্ড এন্ড রিপ্লেস বিষয়ে শিখবা। তুমি কহিপার আমি ফাইন্ড এন্ড রিপ্লেসর ব্যবহার কাহিকি করু? ফাইন্ডর ব্যবহার করে তুমি ডকুমেন্টর কোণী শব্দকু খোঁজি পারিব এবং তাপরে রিপ্লেসর ব্যবহার করে তুমি তোমার ইচ্ছা অনুসারে কোণী শব্দ দ্বারা তাহাকু রিপ্লেস করে পারিব। তেবে এবে যাও এবং তোমার ফাইলরে তোমার নামকু খোঁজ এবং তাহাকু কোণী অলগা নামরে রিপ্লেস কর। যদি তুমি কিছু অসুবিধা হেউছি তেবে এই ভিডিওকু দেখি শিখ। এবে ফাইন্ড এন্ড রিপ্লেস অপশনর ব্যবহার করিবা পাই তুমি তোমার ডাটা যেউঠারে অছি যেউঠারে এহাকু ব্যবহার করিবা পাই চাহুছ তাহাকু সিলেক্ট করি পারিবো শীট 1 কিংবা শীট 2। এবে এঠারে ফাইন্ড এন্ড রিপ্লেস অপশনর ব্যবহার করিবা পাই প্রথমে তুমি তোমার কর্সরকু এডিট মেনুকু নেই গটিয়ে থর ক্লিক কর। এহাপরে এইটারে থিবা অপশন ফাইন্ড এন্ড রিপ্লেস অপশন উপরে গটিয়ে থর ক্লিক করি পারিবো কিংবা কন্ট্রোল প্লাস এফ বটনর শর্টকট কমান্ড ব্যবহার করি পারিবো। এবে তুম আগরে গটিয়ে বক্স ওপেন হেব, এইটারে সর্চ ফর লেখা যাইছি। এবে এইটারে ভিডিওরে দেখা যাইথিবা ভলি এ টাইপ কর। এহাপরে ফাইন্ড লেখা যাইথিবা অপশন উপরে গটে থর ক্লিক কর। এবে যেহেতু আমি এ অপশনটি খোঁজিবা পাই চাহুছু তেণু তুম আগরে ওপেন হইতিবা আউ গটিয়ে বক্স উপরে ইয়েস উপরে গটিয়ে থর ক্লিক কর। এবে তুমি দেখিপারিব নেম সেলটি হাইলাইট হউছি কারণ এতিরে ছোট এ রয়েছি। এহাপরে আউথরে ফাইন্ড অপশন উপরে গটিয়ে থর ক্লিক কর। তুমি দেখিপারিব ম্যাথ সেলটি হাইলাইট হেউছি কারণ এতিরে মধ্য ছোট এ অছি। এবে পুনর্বার আউথরে ফাইন্ড অপশন উপরে গটিয়ে থর ক্লিক কর। তুমি দেখিপারিব ক্যাপিটাল এ লেখা যাইথিবা সেলটি হাইলাইট হইছি। যেহেতু আমি এ টাইপ করিছু তেণু উভয় ছোট এবং বড় লেখা যাইথিবা অক্ষর হাইলাইট হউছি। এইটারে তুমি দেখিপারিব এই বক্সরে তলে গোটে অপশন রয়েছে ম্যাচ কেস। যদি আমি এই ম্যাচ কেস অপশন উপরে গোটিয়ে থর ক্লিক করুছু তেবে কেবল আমি যেউ অক্ষরকু টাইপ করিবু তাহা হি কেবল হাইলাইট হেব। এবে এইটারে ক্যাপিটাল লেটরে এ লেখ এবং ম্যাচ কেস অপশন উপরে গটিয়ে থর ক্লিক কর। এহাপরে ফাইন্ড লেখা যাইথিবা অপশন উপরে গটিয়ে থর ক্লিক কর। তুমি দেখিপারিব এ লেখা যাইথিবা সেলটি হাইলাইট হইছি। এবে এহাকু রিপ্লেস করিবা পাই রিপ্লেস উইথ বক্সরে তুমি এইঠারে টাইপ কর যাহাদ্বারা তুমি রিপ্লেস করিবা পাই চাহুছ। এইঠারে এবে ভিডিওরে দেখা যাইথিবা ভলি এইঠারে টাইপ কর AMAN এবং তাপরে রিপ্লেস অপশন উপরে গটিয়ে থর ক্লিক কর। তুমি দেখিপারিব এ লেখা যাইথিবা সেলটি বর্তমান রিপ্লেস হইয়াইছি AMAN দ্বারা। এবে এইঠারে বি টাইপ কর এবং ফাইন্ড অপশন উপরে গটিয়ে থর ক্লিক কর। এবে তুমি দেখিপারিব এইঠারে ছোট বি কেউঠারে নাহিঁ তেণু এহা সর্চ হইপারু নাহিঁ কারণ আমি এইঠারে ম্যাচ কেসকু সিলেক্ট করি রখিছু। এবে ভিডিওরে দেখা যাইথিবা ভলি এইঠারে ক্যাপিটাল বি টাইপ কর এবং তাপরে ফাইন্ড উপরে গটিয়ে থর ক্লিক কর। এবে তুমি দেখিপারিব
कैपिटल बी लेखा जाइथिबा सेल टी हाइलाइट होई जाइछि। एबे एहा को रिप्लेस करिया पई रिप्लेस विथ जगह रे तुमे एठारे आ गुटिए शब्द टाइप कर एवं ता परे रिप्लेस ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक कर। तुमे देखि परिबो एहा रिप्लेस होई जाइछि। एबे एठारे सर्च फॉर जगह रे कैपिटल सी टाइप कर एवं रिप्लेस विथ जगह रे तुमे आउ गोटे शब्द टाइप कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं ता परे रिप्लेस लेखा जाइथिबा ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक कर। तुमे देखि परिबो सी लेखा जाइथिबा सेल टी रिप्लेस होई जाइछि। एबे सर्च फॉर जगह रे कैपिटल डी टाइप कर एवं रिप्लेस विथ जगह रे तुम्हें आउ गोटे शब्द लेख जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एई भली भाव रे रिप्लेस विथ जगह रे आउ गोटे शब्द को टाइप कर एवं ता परे रिप्लेस ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक कर। एबे तुम्हें मैच कैश ऑप्शन को हटाई परिबो एवं ता परे क्लोज ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एही भली भाव रे तुम्हें फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान फिल ऑप्शन रो व्यवहार विषय रे सिखिबा। फिल ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें तुमर डाटा गुड़िकर सेल को सिलेक्ट करी अप डाउन लेफ्ट किंबा राइट ऑप्शन करी तुम्हें चाहूथिबा परि फिल करी परिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं फिल ऑप्शन रो व्यवहार विषय रे सिखिबा। वर्तमान फिल ऑप्शन रो व्यवहार करिया पई प्रथमे तुम्हें प्रथम कॉलम को सिलेक्ट करो। ए कॉलम टी को वीडियो रे देखाइते भली एबे नेम कॉलम टी को सिलेक्ट करो। एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो। ता परे सेठारे लेखा जाइथिबा फिल ऑप्शन पाख को तुम्हारा कर्सर नियो। एही ठारे प्रथमे डाउन ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो उपरे लेखा जाइथिबा नेम लेखाटी सबु सेल गुड़ी करे कॉपी होई जाइछि। एबे सही परी बी कॉलम टी को सिलेक्ट करो। ता परे पुनर्बार एडिट मेनू को जाओ एवं आउ थरे फिल ऑप्शन को जाओ जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे अप ऑप्शन टी को गोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो तळे लेखा जाइथिबा लेखाटी सबु सेल गुड़ी करे कॉपी होई जाइछि जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे सेही भली सी कॉलम टी को सिलेक्ट करो एवं एडिट मेनू को जाओ। एबे फिल ऑप्शन को तुम्हारा कर्सर नियो। तुम्हें देखि परिबो एही ठारे राइट एवं लेफ्ट ऑप्शन हाइलाइट हेउ नाही कारण एथि पई तुमको दुईटी कॉलम को सिलेक्ट करिया पई होई थाए। एबे बी एवं सी कॉलम को सिलेक्ट करो। ता परे पुनर्बार एडिट मेनू को जाई गोटे थर क्लिक करो। एबे तुम्हारा कर्सर को फिल ऑप्शन पाख को नहीं कि जाओ। एबे एही ठारे राइट ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो बाम कॉलम रे लेखा गुड़िक डाहाण पाख कॉलम को सब गुड़िक आसी जाइछि अर्थात कॉपी होई जाइछि। एबे सेही परि आउ दुईटी कॉलम को सिलेक्ट कर। एबे ए एवं बी कॉलम को सिलेक्ट कर। ता परे एडिट मेनू को जाई गोटे थर क्लिक कर। ता परे फिल ऑप्शन को जाई लेफ्ट ऑप्शन टी को गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो डाहाण साइड रे लेखा आइथिबा लेखा गुड़िक बाम कॉलम को आसी जाइछि अर्थात कॉपी होई जाइछि। एही परि भाव रे तुम्हें फिल ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो।
आस वर्तमान डिलीट कंटेंट ऑप्शन विषय शिखिबा। डिलीट कंटेंट ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें तुम्हारो सीट रे करिथिबा समस्त काम को डिलीट करि परिबो। सही परी एठारे तुमको पचरा जीव तुम्हें कौन डिलीट करिवा पई चाहुछो, जेमिति कि टेक्स्ट, नंबर, डेट एवं सही परी अन्य ऑप्शन गुड़िक। डिलीट कंटेंट रो व्यवहार विषय रे शिखिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान डिलीट कंटेंट ऑप्शन रो व्यवहार करिवा पई प्रथमे तुम्हें जो सीट रु डिलीट करिवा पई चाहुछो सही सीट को सिलेक्ट करि परिबो। एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाय छी। एहा परे डिलीट कंटेंट ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करि परिबो किंबा शॉर्टकट कमांड डिलीट बटन को व्यवहार करि परिबो। एहा परे तुम्हें देखि परिबो तुम आगर गोटे बॉक्स आसीबो जेउठारे ऑप्शन रही छी डिलीट ऑल। जदि तुम्हें डिलीट ऑल उपरे क्लिक करछो सब गुड़िक डिलीट हो जीवो किंबा एठार ऑप्शन रही छी तुम्हें कहा को डिलीट करिया पई चाहुछो, टेक्स्ट, नंबर, डेट एंड टाइम, फॉर्मूला किंबा कमेंट्स। एबे डिलीट करिबा पई प्रथमे तुम्हें गोटे कॉलम को सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे देखा जाय छी, एठारे बी कॉलम को सिलेक्ट कर। तापरे डिलीट बटन को गोटे थर प्रेस कर तुम आगे बॉक्स टी आसी जीवो। एबे एठारे आमे टेक्स्ट को अनसिलेक्ट करिबा अर्थात टेक्स्ट को डिलीट करिबा नहीं। तापरे ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर तुम्हें देखि परिबो टेक्स्ट लेखाटी रहुची अर्थात रोल नंबर लेखाइथिबा टेक्स्ट गुड़िक अच्छी एवं नंबर गुड़िक डिलीट हो जाइछि। तुम्हें सी कॉलम टी को सिलेक्ट कर आउ थरे डिलीट बटन को प्रेस कर। एबे आमे टेक्स्ट को डिलीट करिबा एवं नंबर को रखिबा एथिपाई नंबर को अनसिलेक्ट कर एवं टेक्स्ट को सिलेक्ट कर। तापरे गोटे थर ओके बटन को प्रेस कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो रोल नंबर लेखा जाइथिबा सेल टी डिलीट हो जाइछि एवं नंबर गुड़िक अछि। एही परि भाबरे तुम्हें डिलीट कंटेंट ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। तापरे तुम्हें डिलीट सेल रो व्यवहार विषय रे शिखिबो। जेमिति कि नाम रो बुझि परुछ जदि तुम्हें कोनसी सेल को डिलीट करिबा पई चाहुछ तेबे तुम्हें डिलीट सेल ऑप्शन रो व्यवहार करिबो। एही वीडियो को देखि डिलीट सेल रो व्यवहार सीख। वर्तमान डिलीट सेल ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे जेउ सेल को तुम्हें डिलीट करिबा पई चाहुछ ताहाकु गोटे थर सिलेक्ट कर जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। एहा परे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर। एहा परे एठारे थिबा डिलीट सेल ऑप्शन परे गोटे थर क्लिक करि परिबो किंबा एहार शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस माइनस बटन को दबाई परिबो। एहा परे तुम आगे गोटे बॉक्स आसीबो जेउठार तुम्हें देखि परिबो ऑप्शन रहिछि शिफ्ट सेल अप, शिफ्ट सेल लेफ्ट, डिलीट एंटायर रो एवं डिलीट एंटायर कॉलम। एबे तुम्हें डिलीट सेल लेफ्ट ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। तापरे ओके बटन को गोटे थर प्रेस करुछ तो तुम्हें देखि परिबो जेउ सेल टी को तुम्हें सिलेक्ट करिथिलो ताहा डिलीट हो जाइछि एवं अन्य सेल गुड़िक बाम आड़ को घुंची आसी जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि परुछ। एबे आ गोटे सेल को सिलेक्ट कर। तापरे एडिट मेनू को जाई डिलीट सेल ऑप्शन को आउ थरे क्लिक कर। एबे पूर्व परी सही बॉक्स टी आसी जीवो। एठार तुम्हें जदि
शिफ्ट सेल आप ऊपर क्लिक करू छ सही सेल टी डिलीट हो जिवो एवं अन्य सेल गुड़ी को ऊपर को आसी जिवो एवं ता परे ओके बटन को कटे थर क्लिक करो। एबे तुम्हें देखि परिवो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा सेल रो संपूर्ण रो टी डिलीट हो जाई छी एवं अन्य रो गुड़ी को ऊपर को आसी जाई छी। एही भली भाबरे तुम्हें डिलीट सेल ऑप्शन रो व्यवहार करी परिवो। वर्तमान तुम्हें सीट ऑप्शन विषय रे सिखिबो। सीट ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें गोटिए सीट को मूव कॉपी किंबा डिलीट करी परिवो। आसो एही वीडियो को देखिबा एवं सीट ऑप्शन रो व्यवहार किपरी करा जाय जानिबा। वर्तमान सीट ऑप्शन रो व्यवहार करिया पई तुम्हें देखि परिबो एबे तुम पाखरे तीनोटी सीट रहिछि तुम फाइल रो एवं एबे एथिरे सीट ऑप्शन रो व्यवहार करिया पई तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू को नेकि जाओ एवं गोटे थर क्लिक कर जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। यहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को सीट लेखा जायथिबा ऑप्शन पाखो को नेकि जाओ एटर तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही छी। एबे तुम्हें प्रथम ऑप्शन उपर क्लिक कर मॉप किंबा कॉपी। यहा पर तुम्हें देखि परिबो तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउथिरे प्रथम ऑप्शन रहिछि टू डॉक्यूमेंट अर्थात डॉक्यूमेंट रो नाम एहा जेहेतु कोनसे नाम आमे देइ नाउ अनटाइटल्ड 1 रहिछि एवं ता परे तळे एही थारे तीनोटी ऑप्शन रहिछि इंसर्ट बिफोर सीट 1 किंबा सीट 2 किंबा सीट 3। एबे जेहेतु आमे एहा को सीट 1 पूर्वर पाया पई चाहुचु तबे सीट 1 को सिलेक्ट करो तापरे एहार आउ गोटे कॉपी पाइबा पई कॉपी ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक करो एवं तापरे ओके बटन उपर गोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो सीट 1 पूर्वरु आउ गोटे सीट आसी जाई छी सीट 2 रो कॉपी आसी जाई छी एहार नाम मध्ये तुम्हें देखि परिबो सीट 2 अंडरस्कोर 2 होई जाई छी एवं सीट 2 रे जो डाटा अछि ता एही सीट रे मध्ये आसी जाई छी। एबे जदी तुम्हें एही सीट को डिलीट करिवा पई चाहिबो तेबे सीट ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें याकु डिलीट करि परिबो एथि पई तुम्हें पुनर्बार एडिट मेनू को जाओ एवं ता परे सीट ऑप्शन को जाई डिलीट ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर जेउ भली वीडियो देखि परु छो। एबे तुम आगरे गोटे बॉक्स आसीबो तुम्हें देखि परबो यस एवं नो रो ऑप्शन रही छि। एबे एही थारे यस ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर एहा द्वारा तुम्हें देखि परबो नुवा कॉपी होइथिबा सीट डिलीट होइ जाय छि। एही परि भाबरे तुम्हें सीट ऑप्शन रो व्यवहार करि परबो। वर्तमान सीट को सिलेक्ट करो सेठारे गोटिए टेबल रही छी ता परे तुम्हें किछि फॉर्मूला रो व्यवहार सिखिबो जेमिति कि सम मल्टीप्लाई सबट्रैक्शन एवं डिवीजन। तुम्हें कहि परिबो आमे सम फॉर्मूला रो व्यवहार काहे कि करू सम फॉर्मूला साहाज्य रे तुम्हें टोटल करी परिबो किंबा मिसाई परिबो। आगरे दिया जायथिबा चित्र को देखो तुम्हें सम फॉर्मूला किपरि व्यवहार करिबो देखा जाय छी। एबे आसो एही वीडियो को देखि सम फॉर्मूला रो व्यवहार किपरि करा जाय ताहा सिखिबा। वर्तमान आमे सिंबल गुड़ी को व्यवहार करी
एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लाय, डिविजन इत्यादि फॉर्मूला उड़ीकर व्यवहार करिबा। एबे प्रथमे सम अर्थात एडिशन करिया पाई अर्थात मिसाइबा पाई प्रथमे एठारे गोटे थर क्लिक कर एफ टू सेल को तापरे एठारे इक्वल टू अर्थात समान चिन्ह दियो तुम्हारो कीबोर्ड रु तापरे जहाँ को तुम्हें मिसाइबा पाई चाहुचो ताकु गोटे थर सिलेक्ट कर। एबे मैथ रो मार्क को मिसाइबा पाई प्रथमे ताकु गोटे थर क्लिक कर तापरे प्लस सिंबल को दियो तुम कीबोर्ड रु तापरे इंग्लिश रो मार्क को सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि तापरे प्लस सिंबल दियो एवं तापरे हिंदी रो मार्क को सिलेक्ट कर। यहाँ परे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ यहाँ द्वारा तुम्हें देखि पारिबो मैथ इंग्लिश एवं हिंदी रो मार्क गुड़िक मिसी जाइछि एवं यहार वैल्यू इठारे आसी जाइछि। सही परी F3 सेल को गोटे थर क्लिक कर एवं पूर्व परि समान चिन्ह दियो एवं आउ थरे मार्क गुड़िक मिसेया पाई परवर्ती रो रे मैथ रो मार्क को सिलेक्ट कर तापरे प्लस सिंबल को दियो तापरे इंग्लिश रो मार्क को सिलेक्ट कर तापरे आउ थरे प्लस सिंबल दियो एवं तापरे हिंदी रो मार्क को सिलेक्ट कर। यहाँ परे पूर्व परि गोटे थर एंटर बटन को दबाओ यहाँ द्वारा देखि पारिबो एही तीनोटी मार्क मिसी जीवो एवं तहार वैल्यू F3 सेल रे आसी जीवो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे F3 सेल को गोटे थर क्लिक कर एवं परवर्ती मार्क गुड़ी को मिसेवा पाई तुम्हें वीडियो रे देखा जाउथिया भली एही बॉर्डर पाखरे बिंदु को गोटे थर क्लिक कर एवं बाम बटन को दबाई रखी ताहा को तल को टाण जो भली वीडियो रे देखा जाइछि तुम्हें देखि पारिबो अन्य रो गुड़िकर मार्क गुड़िक मध्य मिसी जीवो जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो। आस वर्तमान सब्ट्रैक्ट फॉर्मूला रो व्यवहार विषय रे सिखिबा। सब्ट्रैक्ट रो अर्थ हेउची कम करिबा किंबा फेडान करिबा। आगरे दिया जाइथिबा चित्र रे सब्ट्रैक्ट करिबार अर्थात फेडान करिबार माध्यम देखा जाइछि। एही वीडियो को देखो एवं सब्ट्रैक्ट रो व्यवहार किपरि करा जाय सिख। एबे सब्ट्रैक्ट करिबा पई अर्थात फेडान करिया पई तुम्हें G2 सेल को सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं पूर्व परि एठार तुम्हें समान चिन्ह दियो तुम्हारो कीबोर्ड रु तापरे तुमे जेउठारु फेडान करिवा पई चाहुछो जेउ संख्यारु ताकु सिलेक्ट कर। एबे मैथ रो मार्क को सिलेक्ट कर तापरे तुम्हारो कीबोर्ड रु माइनस सिंबल को गोटे थर प्रेस कर जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे आमे मैथ रो मार्क रु हिंदी रो मार्क को फेडान करिवा एथि पई हिंदी रो मार्क को गोटे थर क्लिक कर यहाँ परे एंटर बटन को गोटे थर दबाओ। एबे तुम्हें देखि पारिबो यहाँ रो वैल्यूटी G2 सेल रे आसी जाइछि। सही परी G3 सेल को सिलेक्ट कर एवं पूर्व परी समान चिन्ह दियो तापरे एठारे मैथ रो मार्क को सिलेक्ट कर C3 सेल रु तापरे माइनस चिन्हटी दियो एवं एवं एथिरु एबे हिंदी रो मार्क को सब्ट्रैक्ट करिबा पई हिंदी रो मार्क को गोटे थर क्लिक कर एवं तापरे एंटर बटन को गोटे थर दबाओ। एहा द्वारा एहार वैल्यूटी G3 सेल रे आसी जिवो। एबे अन्य रो रे थिबा मार्क गुड़िकर फेडान करिबा पई
अर्थात सब्ट्राक्ट करिबा पई तुम्हें जि थ्री सेल को गोटे थर क्लिक कर एवं पूर्व परी एही बिंदुरु बाम बटन को दबाई रखी तल को टाण यहाद्वारा तुम्हें देखिपार अन्य मार्क गुड़िक सब्ट्राक्ट हो मल्टीप्लायर फॉर्मूला को व्यवहार करने एबे तुम्हें देखिपारिबो एठारे जी फोर सेल रे माइनस थ्री आसी कारण तुम्हें देखिपारिबो एठारे मैथ्र मार्क कम अच्छी एवं हिंदी मार्क अधिक अच्छी से हीपरी परवर्ती सेल रे माइनस तीस आसी कारण एठारे मैथ्र मार्क कम एवं हिंदी मार्क अधिक रही बर्तमान तुम्हें मल्टीप्लायर व्यवहार किपरी करा जाए ताहा सिखिबो मल्टीप्लायर अर्थ हेउची गुणन करिबा मल्टीप्लाय गाणितिक टेबुल रे व्यवहार हुए आसो बर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं मल्टीप्लायर व्यवहार किपरी करा जाए जानिबा एबे मल्टीप्लाय करिबा पई एठारे एच टू सेल को गोटे थर क्लिक कर एवं पूर्वपरी इक्वल टू अर्थात समान चिन्ह दियो तापरे जो दुईटी मार्क को तुम्हें गुणन करने चाहुछ ताकु सिलेक्ट कर एबे वीडियो रे देखा दिथिया भली मैथ्र मार्क को सिलेक्ट कर तापरे तुम्हारा कीबोर्ड रे गुणन चिन्ह को गोटे थर दबाओ इंटू चिन्ह को एवं तापरे एठारे इंग्लिश रो मार्क को गोटे थर क्लिक कर तापरे आउ थरे गुणन चिन्हटी को दबाओ एवं तापरे हिंदी रो मार्क को गोटे थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एहा परे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर द्वारा तुम्हें देखिपारिबो एही तीनोटी संख्यार गुणफल अर्थात यार रिजल्ट एच टू सेल आसी जाइछि जो भली वीडियो रे देखिपारुछ एबे सही परी परवर्ती सेल तुम्हें इक्वल टू चिन्ह दियो एवं तापरे पूर्व परी इंग्राजी मैथमेटिक्स एवं हिंदी रो मार्क को गुणन करिया पई प्रथमे मैथ्र मार्क को सिलेक्ट कर तापरे इंटू चिन्ह दियो तापरे इंग्लिश रो मार्क को सिलेक्ट कर तापरे इंटू चिन्ह दियो एवं तापरे हिंदी रो मार्क को सिलेक्ट कर एहा परे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ एहा द्वारा एहारो रिजल्ट एच थ्री सेल रे आसी जीवो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एहा परे अन्य सेल रो रिजल्ट पाइबा पई अर्थात गुणफल पाइबा पई तुम्हें एहिठारे तुम्हारा बाम बटन को दबाई रखी तल को टाण एहा द्वारा अन्य सेल गुड़ी करे मध्य अन्य संख्यार गुणफल गुड़िक आसी जीवो जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ एबे आजिर क्लास रो शेष फॉर्मूला डिविजन रो अटे डिविजन रो अर्थ हेउची किछि रु भाग करिबा किंबा हरण करिबा आसो एही वीडियो को देखिबा एवं डिविजन किपरि करा जाय सिखिबा एबे सेही परि भाबरे तुम्हें हरण करिया पई अर्थात डिविजन करिबा पई एठारे आई टू सेल को गोटे थर सिलेक्ट कर तापरे इक्वल टू चिन्ह दियो एवं जेउथिरु जहाँ तुम्हें हरण करिया पई चाहुछ ताहाकु सिलेक्ट कर एबे एठारे मिसाई थिबा संख्यारु आमे अन्य गोटे संख्या को हरण करिबा तेणु एठारे प्रथमे एफ टू सेल को गोटे थर क्लिक कर तापरे
तुमर कीबोर्ड रे गोटे थर फॉरवर्ड स्लैश को दबाओ तापर जहाँ को हरण करने चाहूँ ताक सिलेक्ट कर। एबे आमे इंग्राजी मार्क को गोटे थर सिलेक्ट करवा जो भाई वीडियो रे देखा जा गोटे थर एंटर बटन को दबाओ यहाँ द्वारा तुम्हें देखिपर यही रिजल्ट आसी जा आई टू सेल रे। एबे सही परी आई थ्री सेल रे तुम्हें इक्वल टू चिन्ह दियो एवं तापर यही तुम्हें एच थ्री सेल को गोटे थर क्लिक कर जो भाई वीडियो रे देखा जापर गोटे थर फॉरवर्ड स्लैश दियो एवं तापर तुम्हें एफ थ्री सेल को गोटे थर क्लिक कर यापर एंटर बटन को दबाओ यहाँ द्वारा यार रिजल्ट आई थ्री सेल रे आसीज जो भाई वीडियो रे देखा जा। एबे तुम्हें अन्य सेल गुड़ी करो रिजल्ट पाया पाई एई ठारे वीडियो रे देखाई थिया बोली तुम्हारो बामो बटन को दबाई रखी तुम्हारो माउस किंबा टचपैड रा बामो बटन को दबाई रखी तल को टाण यह द्वारा अन्य सेल गुड़ी करे मध्य रिजल्ट गुड़ी को आसी जीवो। एही बोली भावरे तुम्हें सिंबल गुड़ी को व्यवहार करी तुम्हें सम अर्थात एडिशन सब्ट्रैक्ट मल्टीप्लाय एवं डिविजन रो व्यवहार करी परिबो। वर्तमान फॉर्मूला गुड़ी करो व्यवहार करिया पाई प्रथमे सम फॉर्मूला रो व्यवहार पाई प्रथमे जे टू को सिलेक्ट करो प्रथमे जे टू सेल को सिलेक्ट करो तापरे वीडियो रे देखा जाइथियो भली इक्वल टू चिन्ह दियो यहाँ परे जो भली वीडियो रे टाइप करा जाइछि सेही भली एस यू एम टाइप करो तापरे ब्रैकेट दियो जहाँ कि तुम कीबोर्ड रे देखि परिबो नो नंबर बटन ऊपर रही देवा पाई तुम्हें शिफ्ट सहित नो नंबर बटन को दबाओ जो भाई वीडियो रे देखा जा द्वारा गोटे ब्रैकेट आसीज यापर जो भाई तले फॉर्मूलाटी आसी जा प्रथमे नंबर वन को सिलेक्ट करिया पई हेबो अर्थात जो गुड़ी को तुम्हें मिसाइबा को चाहूँ से एबे मैथ्र मार्क को सिलेक्ट कर तापर सेमी कलन दियो यह तुम कीबोर्ड रे सेमी कलन को देखी जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि सेमी कलन को दियो यापर इंग्लिश रो मार्क को सिलेक्ट कर तापर पुनर्बार तुम कीबोर्ड रु सेमी कलन को एंटर कर तापर हिंदी रो मार्क को सिलेक्ट करो एवं तापरे पुनर्बार शिफ्ट एवं जीरो बटन को दबाओ ब्रैकेट को क्लोज करिबा पई एहा परे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो वीडियो रे देखा जाइथिबा भली तुम्हारा सबु मार्क गुड़िक मिसी जीव एही भली भाबरे तुम्हें सम फॉर्मूला को व्यवहार करी परिबो। एबे ठीक सही परी तुम्हें जे टू सेल रे पुनर्बार तृतीय रो पाई तुम्हें मार्क गुड़िक मिसाओ एबे पुनर्बार इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे एस यू एम टाइप कर जो भली वीडियो रे टाइप करा जाइछि तापरे पुनर्बार शिफ्ट एवं नौ नंबर बटन को दबाई ब्रैकेट दियो यहाँ परे मार्क गुड़ी को मिसेवा पाई प्रथमे मैथ्र मार्क को सिलेक्ट करो एथि पाई तुम्हें एरो की व्यवहार करी परिबो किंबा
माउस किंबा टचपैड व्यवहार करि परिबो एहा परे कीबोर्ड रु सेमी कोलन को गोटे थर प्रेस कर मार्क गुड़ी को मिसेवा पई तुमे वीडियो रे देखा जाइथियो भली प्रथमे मैथ रो मार्क को सिलेक्ट कर तापरे शिफ्ट बटन को दबाई राइट एरो की को प्रेस करि परिबो किंबा माउस किंबा टचपैड रो बामो बटन को दबाई रखी तीनोटी सब्जेक्ट रो मार्क गुड़ी को सिलेक्ट करि परिबो जो भली वीडियो रे सिलेक्ट करा जाइछि तापरे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एहा परे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तीनोटी जाको सब्जेक्ट रो मार्क मिसि जाइछि एवं एहार रिजल्ट जे थ्री सेल ले आसी जाइछि जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो एबे ठीक सही भली जे फोर सेल रे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे एस यू एम टाइप करो एहा परे शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट दियो तापरे मैथ रो मार्क को सिलेक्ट करो एवं पूर्व परी तुम्हें तीनोटी सब्जेक्ट रो मार्क को एकासह सिलेक्ट करो एवं तापरे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज करो एहा परे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस करो एहा द्वारा सब मार्क गुड़िक मिसि जिवो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एबे तुमे जे फॉर सेल को सिलेक्ट करो एवं एहा परे एहिठारे वीडियो रे देखाइथे भली बिंदु पाखरे तुम्हारा कर्सर को रखी माउस किंबा टचपैड रो बाम बटन को दबाई रखी तल को टाण एहा द्वारा अन्य सेल गुड़िक रे सब्जेक्ट रो मार्क गुड़िक मिसि जिवो जो भली वीडियो रे देखि पारुछो एबे वीडियो रे देखाइथियो भली एफ कॉलम को आसी एहिठारे मिसाइथिबा सब्जेक्ट रो मार्क गुड़िक टोटल बाहर करिबा पई जे सेवेन सेल को सिलेक्ट कर तापरे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे एस यू एम टाइप कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एहा परे ब्रैकेट दियो शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी तापरे एफ कॉलम रे थिबा मार्क गुड़ी को मिसा जाइथिबा मार्क गुड़ी को सिलेक्ट कर 176 रु 217 पर्यंत जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एहा परे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज करो एहा परे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस करो एहा द्वारा मिसा जाइथिबा मार्क गुड़िक रो टोटल आसी जिवो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एबे प्रोडक्ट अर्थात गुणन करिबा पई एहार फॉर्मूला पई प्रथमे के टू सेल को सिलेक्ट करो तापरे इक्वल टू चिन्ह दियो एठारे तुम्हें वीडियो रे देखा जाइथियो भली प्रोडक्ट टाइप करो एहा परे शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो तापरे गुणन करिबा पई प्रथमे मैथ रो मार्क को गोटे थर सिलेक्ट करो एवं तापरे तुम कीबोर्ड रे सेमी कॉलन को गोटे थर एंटर कर कारण तुम इठार देखि परिबो फॉर्मूला रे इठार सेमी कॉलन देबा पई हेबो तेणु गोटे थर सेमी कॉलन बटन को प्रेस कर एहा परे आउ जो अंक को तुम गुणन करिया पई चाहुचो ताहा को सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे वर्तमान इठार हिंदी रो मार्क को सिलेक्ट करा जाइछि एहा परे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज कर तापरे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर एबे तुम्हें देखि परिबो एहिठारे मार्क दुईटी रो गुणफल आसी जाइछि एबे सही परी के थ्री सेल को सिलेक्ट कर एवं पूर्व परी इक्वल टू चिन्ह दियो एवं प्रोडक्ट टाइप कर तापरे शिफ्ट एवं
9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ कर। एबे पुनर्बार सही परी गुणन करिया पई प्रथमे मैथ्र मार्क को सिलेक्ट कर। एहा परे सेमी कॉलन बटन को गोटे थर प्रेस कर। तापरे हिंदी रो मार्क को सिलेक्ट कर। तापरे शिफ्ट आउ जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज कर। तापरे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर। एहा द्वारा एठारे गुणफल आसी जीवो। एबे सही परी परवर्ती सेल को जाओ एवं इक्वल टू चिन्ह दियो एवं तापरे प्रोडक्ट टाइप कर। एहा परे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ कर। तापरे मैथ्रो मार्क को सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे देखा जाई छी। तापरे तुम्हें वीडियो रे देखाई थे भली एठारे तीनोटी सब्जेक्ट रो मार्क गुडी को सिलेक्ट कर एवं तापरे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज कर। एहा परे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर। एहा द्वारा एठारे तीनोटी सब्जेक्ट रो मार्क रो गुणफल आसी जीव जो भली वीडियो रे देखि पारु छ। एबे पूर्व परी अन्य सेल गुडी करे गुणफल आनिया पई एठारे वीडियो रे देखाइथिया भली के 4 सेल को सिलेक्ट कर एवं एही बिंदु थारु माउस किंबा टचपैड रो बामो बटन को दबाय रखी तळ को टाण जो भली वीडियो रे देखि पारु छ। एहा दर तुम्हें देखि पारिबो अन्य सेल गुडी करे गुणफल गुडी को आसी जीवो जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छ। एबे परवर्ती ऑप्शन टी क्वेश्चन एहर अर्थ हरण करिबा किंबा डिवीजन करिबा। एबे एल टू सेल को गोटे थर सिलेक्ट कर। तापरे वीडियो रे देखा जाइथिया भली इक्वल टू चिन्ह दियो एवं एठारे वीडियो रे देखाइथिया भली क्वेश्चन टाइप कर। यहाँ परे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ कर। तापरे हरण करिया पई जहाँ ठारु आमे हरण करिया पई चाहूचु ताकु सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे वर्तमान के टू सेल को सिलेक्ट करा जाई छी। तापरे सेमी कॉलन बटन को गोटे थर प्रेस कर। यहाँ परे जहाँ को आमे हरण करिया पई चाहूचु ताकु सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे वर्तमान हिंदी रो मार्क को सिलेक्ट करा जाई छी। यहाँ परे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज कर। यहाँ परे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर। यहाँ द्वारा तुम्हें देखी पारिबो एही ठारे तुम्हारा रिजल्ट आसी जीवो एल टू सेल रे। एबे ठीक सही परी एल थ्री सेल को जाओ एवं एही ठारे इक्वल टू चिन्ह दियो एवं पूर्व परी एही ठारे क्वेश्चन टाइप कर। तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ कर। तापरे तृतीय रो रे मल्टीप्लाई करितिबा वैल्यू को सिलेक्ट कर। तापरे गोटे थर सेमी कॉलन बटन को प्रेस कर एवं तापरे वीडियो रे देखाइथिया बळी एठारे तुम्हें मैथ्रो मार्क को सिलेक्ट कर। तापरे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट क्लोज कर एवं तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। एहा द्वारा एठारे तुम्हार रिजल्ट आसी जीवो एल थ्री सेल रे। एबे एल थ्री सेल को सिलेक्ट कर एवं तुम्हार माउस किंबा टचपैड को नहीं तुम्हार कर्सर को एही बिंदु ठारे रख एवं माउस किंबा टचपैड रो बाम बटन को दबाई रखी तल को टाण जो भली वीडियो रे देखा जाई छी। एहा द्वारा अन्य सेल गुड़ी करे डिवीजन रो रिजल्ट आसी जीवो जो भली तुम्हें वीडियो रे देखी पारु छो। एही भली भाबरे तुम्हें फॉर्मूला गुड़ी करो व्यवहार करी परिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते तुम्हारा फाइल को पीडीएफ को परिवर्तन कर। तुम्हें गोटे फाइल को किपरी पीडीएफ को परिवर्तन करिबो ताहा तुम्हें राइटर एवं इंप्रेस रो अध्याय रे सीखी सारी छो। तापरे तुम्हारा फाइल को डेस्कटॉप रे सेव करो। आजिरो क्लास एही ठारे शेष करिबा। तुम्हें समस्ते
तुम्हारा फाइल को सेव करो एवं तापरे एहा को बंद करो। तापरे तुम्हारा कंप्यूटर को सठिक भावरे बंद करो। आजिरो क्लास रे तुम्हें एही सबू विषय रे सिखिलो अंडू रेडो कॉपी पेस्ट एवं फाइंड एंड रिप्लेस एवं तापरे डिलीट कंटेंट डिलीट सेल एवं सीट विषय रे मध्य सिखिलो। तुम्हें किसी फॉर्मूला विषय रे मध्य सिखिलो जेमिति की सम सबट्रैक्ट मल्टीप्लाई एवं डिविजन विषय रे मध्य सिखिलो। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती